देख सकते हैं गाइस, ऐसे ट्रैक्टर ड्राइवर होना चाहिए कि जो खेत में आके फार कस रहे हैं। घर में तो चले जाते हैं गाड़ी खड़ा करने के बाद एमडी मारने चले जाते हैं। ऐसे ऐसे लोग हैं। इनका अभी टाइम डिस्टर्ब हो गया ना यहाँ नागर का सही में, आपका तो आधा खेत खत्म हो जाता जुताई करने के लिए। भलाई के जमाना नहीं, गाड़ी खड़े होकर नहीं, एमडी चलो, एमडी लेने। मालिक तो फिर वो तो ध्यान ही नहीं देता भाई, वो ब्लैक वाला मालिक है और ये हेल्पर लगा है ज़बरदस्ती।